दोस्तों ये पानी का मोटर है। देखिए ये पंप जो है चल नहीं रहा है। इसमें सप्लाई देने के बाद भी देखिए आप लोग देख पा रहे होंगे मैं इसमें सप्लाई दे रहा हूँ, लेकिन पंप जो है चल नहीं पा रहा है। देखिए इसको आप अपने हाथों से थोड़ा सा घुमा देंगे तो चलने लगता है, या तो इस तरह में जहाँ फैन लगता है फैन को आप थोड़ा सा हिला देंगे तो चलने लगता है। तो ऐसा जो कंडीशन है आप देखा होंगे कहीं कई सारे मोटर में, तो आपका साथ भी हुआ होगा। तो ये देखिए दोस्तों, मैं इसको जो है खोलने से पहले, छूने से पहले जो है ये दोनों को कैपेसिटर का दोनों टर्मिनल को मैं शॉर्ट कर रहा हूँ निकालने से पहले। ये चीज़ आप ज़रूर कीजिएगा, नहीं तो बाद में बताऊँगा ये बंदे ने यूट्यूब में ऐसा ऐसा बोला था, हमने खोला करंट का जो है झटका यहाँ से लगा। तो ऐसा नहीं है दोस्तों, मैं हमेशा कहता हूँ कैपेसिटर को जो है छूने से पहले जो है शॉर्ट कीजिए। तो ये वीडियो जो है मैं अपना पंप का, वाटर पंप का जो भी वीडियो है सभी वीडियो में इसके बारे में बता चुका हूँ मैं। तो आज मौका मिला है कि सामने जो है आप लोग को जो है दिखा पाऊँ कैपेसिटर ख़राब होने पर जो है पंप कैसे जो है जो है चल नहीं पाता है, और आपको कैसे पता चलेगा। तो जैसे कि आप लोगों ने अभी देख पाया, कैपेसिटर अगर ख़राब होता है तो सप्लाई देने पर भी जो है पंप चल नहीं पाता है। और थोड़ा सा आप जो है अपना हाथों से जो है इसका जो फैन जो लगा होता है इसको थोड़ा सा आप हिला देंगे तो मोटर जो है चलने लगता है। तो देखिए अभी नया कैपेसिटर मैं लगाया हूँ। देखिए तो लगाते ही देखिए पंप जो है स्विच देते ही जो है सप्लाई जैसे ही अंदर आने लगा पंप जो है चलने लगा है अभी। तो ये होता है कैपेसिटर अगर ख़राब हो जाता है तो ये हर कोई मोटर में जो है कभी न कभी हो जाता है, आपके साथ भी हुआ होगा, या तो आप भी इस तरह से जो है चला रहे होंगे। काफ़ी सारे लोग जो है इस सिचुएशन में जो है ये जो कूलिंग फैन होता है इस साइड का कवर को हटा करके जो है चलाते रहता है हाथों से या डंडे से जो है पंखा को जो है लड़ा करके जो है चलाते रहता है। तो इस तरह से नहीं चलाना है दोस्तों, क्योंकि कैपेसिटर ख़राब होने पर जो मोटर जो है घूम नहीं पाते हैं अंदर से, तो आवाज़ करता है। तो वैसा अगर आप कुछ समय के लिए रखेंगे तो कोयल भी ख़राब हो सकता है। तो देखिए ये पुराना कैपेसिटर 10 नंबर का है, और देखिए ये भी 10 नंबर का है। 10 MFD यहाँ पे लिखा है, 10 UF यहाँ पे लिखा है, कोई बात नहीं है, सेम ही है। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो जो है आप लोग को अच्छा लगा होगा। ये वीडियो जो है कैपेसिटर ख़राब होने पर कैसे जो है मोटर जो है कैसे फंक्शन करता है और कैसे होता है ये दिखाने के लिए वीडियो बनाया। आशा करता हूँ वीडियो जो है समझ में आया होगा, और वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद दोस्तों।